कोई तो है इसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम हो रही है इसमें। देखो लाइट चाबी हटाने के बाद भी ये देखो लाइट आ रही, ये देखो लाइट आ रही है मीटर में। चाबी ये देखो मेरे हाथ में ही है, चाबी लगाने के बाद भी देखो स्टार्ट नहीं होगी। ये देखो इसमें देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, देखते हैं क्या क्या। ये हमारा तार कटी हुई है, देखो कहाँ है। ये देखो ये तार कटी हुई है, इसीलिए सारी प्रॉब्लम हो रही थी। गाइस अब करते हैं स्टार्ट गाड़ी। लाइट आ गई, ये देखो गाड़ी हो गई हमारी स्टार्ट। ये देखो ये हो गई हमारी स्टार्ट गाड़ी।